अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हकीम मसरूर अहमद ख़ान आपकी खिदमत में हाजिर है और साबरी देसी दवाखान में आपका हार्दिक इस्तकबाल करता है। आज मैं जो आपके सामने नुस्खा लेकर आया हूँ, ये नुस्खा है गोलियों का हब्बे शिफा। और ये हब्बे शिफा कौन कौन से मर्ज़ों में काम आती है और इसका मिजाज क्या है, कौन कौन से अफराद इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, कौन कौन से नहीं कर सकते, और कहाँ कहाँ और कौन कौन से मर्ज़ों पे ये फौरी काम करती है। तो जो व्यूवर नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिल सके। तो दोस्तों, इसके फ़वाइद क्या क्या हैं ये मैं आपको बता देता हूँ कि तमाम अक़साम बारदा यानी कि आसाबी अमराज पे ये इंजेक्शन की तरह काम करती है। जिसे इंजेक्शन लगाते ही फौरी काम हो जाता है, दर्द फ़ौरन रुक जाता है, या बंदे को सुकून मिल जाता है, मरीज़ को सुकून मिल जाता है। इसी तरह इसे खाते ही अल्लाह के करम से शिफा मिल जाती है। ये नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार के हरारत के लिए ये गोलियां इंजेक्शन काम करती हैं। एक शख्स को कई साल से दम कशी की शिकायत थी, यानी कि दमा था, और काफ़ी इलाज मालजा कराने के बाद जब उसे फ़ायदा ना हुआ तो वो हमारे पास आया, तो हमने यही गोलियां उसे इस्तेमाल कराई। और अल्लाह का करम है कि 1 माह के मुकम्मल इस्तेमाल से उसकी ये शिकायत बिल्कुल रफ़ा हो गई और वो बिल्कुल तंदुरुस्त हो गया। और इसके अलावा ये गोलियां काम करती हैं, ऐसा काम करती हैं कि आप सुन के हैरान रह जाओगे। दायमी नज़ला या दायमी सिर का दर्द, यानी कि हमेशा रहने वाला नज़ला, ज़ुकाम और नज़ले की वजह से हमेशा रहने वाला सिर का दर्द, और जोड़ों का दर्द, कान का दर्द, चोट का दर्द, जिस्म में कहीं भी दर्द हो, किसी वजह से हो, किसी तरह का हो, इंशाअल्लाह इसे खाते ही फ़ौरी ही आराम मिल जाता है। और मेरा तो कहना यह है कि हर घर के अंदर और हर मतब में हर हकीम को ये दवा बनानी चाहिए और अपने मतब में रखनी चाहिए, क्योंकि क्या पता किस वक्त पे, किस टाइम पे ये गोली रखी हुई काम आ जाए और आपको परेशान होने की ज़रूरत ना पड़े। आप जिस तरह से बहुत सी गोली खाते हैं, जैसे कॉम्बिफ्लेम खाते हैं बुखार के लिए, या और कोई सी गोली खाते हैं, उन सबसे बेहतर और बेखता ये गोली है। अंग्रेज़ी दवाई कहीं ना कहीं कोई ना कोई साइड इफ़ेक्ट ज़रूर करती है, मगर ये गोली साइड इफ़ेक्ट कभी नहीं करती। ये बेझिझक बच्चों को भी दे सकते हैं और बड़ों को भी दे सकते हैं। और सर्दी वाले बुखार के लिए, जो सर्दी लग के बुखार चढ़ता हो, उसके लिए तो ये ऐसी है कि अल्लाह की पनाह कि इससे इस्तेमाल कराने से बुखार दोबारा मुंह मोड़ के नहीं देखता। तो दोस्तों, ये मैंने इसके मुख्तसर से फ़वाइद बताए हैं, और आप जब इस्तेमाल करेंगे तो ख़ुद ही जान जाएंगे कि इसके फ़वाइद क्या क्या और कितने कितने और कैसे कैसे हैं। तो अब मैं चलता हूँ नुस्खे की तरफ कि ये नुस्खा, इसमें अज़्ज़ा कितनी कितनी हैं और क्या क्या हैं। इसमें पहले नंबर पे आपको दिख रहा है ये धतूरा, ये काले धतूरे के बीज है। ये रहे आम पंसारी के यहाँ से ये मिल जाते हैं, बिल्कुल बहुत
आसानी से। धतूरा सिया, इसका मिजाज जो होता है सर्द और खुश्क होता है और इसे मुदब्बर करने की ज़रूरत नहीं है। इसे आप ऐसी ग्राइंडर कर लिए, हवनदस्ते में कूट लीजिए या इमाम दस्ते में कूट लीजिए, किसी तरह भी इसे बिल्कुल बारीक महीन कर लीजिए और बेहतर होगा कि आप इसे कपड़े में से गुजार लें। अगर कपड़े से गुजार के इसे रख लें तो दवाई बहुत ज़्यादा बेहतर बनेगी। जितनी बारीक दवाई होगी उतनी ही ज़्यादा इसका असर तेज़ होगा। तो ये धतूरा जो लेना है, धतूरे के बीज जो लेने हैं, ये हमें लेने 30 ग्राम 30 ग्राम धतूरे के बीज लेने हैं। और दूसरे नंबर पे है ये रेवन चीनी है। ये रेवन चीनी जो है आला दर्जे की मुसफ़ी खून है और वर्मों को ख़त्म करती है। वर्म ख्वाह किसी वजह से हो, कहीं पर भी हो, उसको बिल्कुल ख़त्म कर देती है। गुर्दे की मसाने की पथरी को तोड़ती है और गुर्दे मसाने की गंदगी उस सारी को धो डाल देती है और खून को बहुत ज़्यादा साफ़ करती है। इसका मिजाज गरम तर है। ये आपने लेनी है 2 तोला, यानी कि 20 ग्राम आपको लेनी है। 30 ग्राम ये सौंठ है। ये सौंठ है ड्राई जिंजर, यानी कि सूखा हुआ अदरक। हर कोई इससे वाकिफ़ है, हर कोई जानता है। तो आप इसे ले लीजिए 1 तोला यानी 10 ग्राम। इसका मिजाज गर्म और खुश्क होता है। यह आला दर्जे का हाजिम और जिगर को और मैदे के लिए बहुत ज़्यादा ताकत देने के लिए और दर्दों के लिए और खून को साफ़ करने के लिए एक आला दर्जे की चीज़ है। और चौथे नंबर पे है ये गोंद है, गोंद कीकर। इसे गोंद कीकर भी कहते हैं और गोंद बबूल भी कहते हैं। ये आपने लेना है 1 तोला। इसका मिजाज सर्द और खुश्क होता है। अब इसे बनाने की तरकीब क्या है कि आपने बारी बारी से अलग अलग आपने ये सब चीज़ों को पीस लिया है और पीस करके वज़न करके आप उसे मिला लेना है। और गोंद कीकर को आपने पानी के अंदर मिला लेना है। पानी के अंदर घोल के ये घुल जाएगा। पानी इतना डालें कि ये सब चीज़ें मिलने के बाद गोली बन जाए। 20-25 ग्राम पानी या 30 ग्राम पानी डालने के बाद जब ये घुल जाए, ये सारी पिसी हुई तीनों दवाई उसके अंदर अच्छी तरह मिला के और चने बराबर गोली बना लें। चने बराबर गोली मिला के उसे आप साए में रख लें, घर के अंदर रखें। वो 2-3 दिन में खुश्क हो जाएगी। अब उसे डिबिया में भर के आप रख लें और सालों साल ख़राब नहीं होती। तो अब इसका इस्तेमाल कैसे करना है कि 1 गोली से 2 गोली सुबह ताज़ा पानी से और 1 से 2 गोली शाम को ताज़ा पानी से। ज़रूरत पड़े तो 2 गोली शाम को देना, ज़रूरत ना पड़े तो मत देना। बच्चों को उसी हिसाब से उसकी मिक़दार कर दें, यानी कि 10 साल का बच्चा है तो आधी गोली दें, 15 साल का बच्चा है तो 1 गोली दें, जवान आदमी है तो 2 गोली 1.5 गोली इसी हिसाब से आप दें। तो दोस्तों, ये आपके सामने जो नुस्खा ले आऊँ, ये मेरे मतलब का मामूल है। मैं अपने मतलब में इसे हर वक्त तैयार रखता हूँ। पता नहीं कौन सा मरीज़ किस टाइम कैसा आ जाए और मुझे इसकी ज़रूरत पड़ जाए। तो आप इसे बनाइए, फ़ायदा उठाइए, मुझे अपनी दुआ में याद रखिए और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें। लाइक करके मेरी वीडियो को हौसला अफजाई करें मेरी, ताकि मैं अच्छी से अच्छी मज़ीद जानकारी आपको दे सकूं। अब आपका खादिम आपसे इजाज़त लेता है। आगे फिर किसी अच्छे नुस्खे की वजह से आपसे मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम।